Hello students, I'm going to continue with chapter 4, pressure in fluids and atmospheric pressure, 9th ICSE physics. So today we will discuss atmospheric pressure and its measurement, which is B section of this chapter. So atmospheric pressure, the earth is surrounded by air up to a height of about 300 kilometers from its surface. This envelope of air around the earth is called as atmosphere. So earth ke charo taraf jo air ka ek envelope bana hua hai, which is about 300 kilometer its surface, usse hum kya bolte hain, atmosphere. Theek hai, earth ghiri padi hai ek envelope se. So the weight of air column exerts a thrust on the earth's surface. The thrust exerted on unit area of earth's surface is called as atmospheric pressure. So jo air hai wo earth ke surface ke upar ek thrust exert karti hai, ek force lagati hai. And ye force jab ek unit area ke upar lagti hai, use hum kya bolte hain, atmospheric pressure. So the thrust exerted per unit area on the earth's surface due to column of air is called the atmospheric pressure on surface of earth. Means unit area pe earth ke upar jitna thrust lagega by the air, that is called as the atmospheric pressure. So the weight of air column over 1 cm square area on the earth's surface is nearly 1 kilogram force. So 1 cm square ke upar kitni force lagati hai earth, that is 1 kilogram force. So the atmospheric pressure on the earth's surface is about 1 kilogram force per centimeter square, which is nearly 10 raised to power 5 newton per meter square. Iska matlab ye hai that 1 meter square ke upar lagbhag 1 lakh newton force lagti hai by the air. The average surface area of a human body is 2 meter square. Iska matlab human body jiska lagbhag average area 2 meter square hota hai, uske upar earth kitna, uske upar air kitna force lagati hai, 2 into 10 raised to power 5 newton. So do we feel such a huge atmospheric pressure? Kya aapko mehsoos hota hai ki aapki body ke upar itna zyada pressure lag raha hai? We are not aware of this enormous thrust because blood pressure of our body, hamari body ka jo blood pressure hai wo isko kya karta hai, balance karta hai. The blood pressure is slightly more than the atmospheric pressure. However, at high altitudes, the atmospheric pressure becomes less because of height of air column above at altitude is less that at the earth surface. Hum jaise jaise height pe jaate jaate hain, altitudes badhta jata hai, kya hota hai, atmospheric pressure kam hota jata hai aur body ka jo internal pressure hai wo badhta jata hai. As a result, at high altitudes, the blood pressure becomes much more than the atmospheric pressure and the nose bleeding may occur due to excess blood pressure. This is your question, beta. Note down here. That's a question. That at high mountains or at high altitudes, nose starts bleeding. Why? Question ka answer kya hai? At high altitudes, atmospheric pressure is less and the internal blood pressure becomes more than that, due to which the blood comes out of nose. Okay? Next we have demonstration of atmospheric pressure. So isko demonstrate karne ke liye, it can be demonstrated by collapsing tin can experiment. Hamare paas ye tin can experiment hai. Isme aapne kya karna hai, take a thin tin can fitted with an airtight stopper. The stopper is removed and a small quantity of water is boiled in the can. Gradually the steam occupies the entire space of the can by expelling the air from it. The stopper is then tightly replaced and simultaneously the flame beneath the can is removed. Cold water is then poured over the can. It is observed that the can collapses inward. Ab yahan par kya kiya beta humne? We take a tin can. Isme pani dala aur isko garam karenge. What will happen? Andar water kya ho jayega? Boil hoga aur steam generate hogi. Ab isko aap kya kar do? Iska jo cork hai usko band kar do. अब आप ऊपर से इसके ऊपर कोल्ड वाटर डालो. यू विल सी जैसे ही आपने ठंडा पानी डाला, थोड़ी देर के बाद जो टिन कैन है वो अंदर को क्या हो जाएगा, पिचक जाएगा बेटा. ठीक है, इट विल कोलैप्स. ये अंदर को पिचक जाएगा, टेढ़ा हो जाएगा. अब इसका रीज़न क्या है? इनिशियली प्रेशर ड्यू टू स्टीम इनसाइड हीटेड कैन इज सेम एज दैट ऑफ, जब आपने स्टार्टिंग में अंदर स्टीम जनरेट हुई है तो अंदर और बाहर वाला दोनों प्रेशर क्या है, सेम है. जैसे ही आपने इसके ऊपर ठंडा पानी डाला,
अंदर का स्टीम का प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या हो जाएगा, ज़्यादा। और वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो आपके टिन कैन को क्या कर देगा, कोलैप्स कर देगा, यानी कि उसको टेढ़ा मेढ़ा कर देगा, ठीक है। उसके बाद कॉमन कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ द एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हम कहाँ कहाँ नॉर्मली हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर देखने को मिलता है, इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ देखने को मिलता है। फर्स्ट, सकिंग अ ड्रिंक विद अ स्ट्रॉ, हम जब भी कोई कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, व्हाट वी डू, वी ड्रिंक इट विद हेल्प ऑफ अ स्ट्रॉ, ठीक है। एंड व्हेन वी सक इट, जब हम इसको खींचते हैं ऊपर को, तो जो सारे का सारा कोल्ड ड्रिंक है वो स्ट्रॉ में से होता हुआ हमारे मुंह के अंदर। सो व्हेन अ ड्रिंक इज सक्ड विद अ स्ट्रॉ, फर्स्ट द एयर इन द स्ट्रॉ goes into our lungs due to which the air pressure inside the straw decreases. जैसे ही आपने एयर को सक किया, यहाँ खाली हो गई स्ट्रॉ, यानी कि इसका प्रेशर कम हो गया, एंड सारी की सारी एयर कहाँ चली गई, हमारे लंग्स के अंदर। अब जो लिक्विड है उसके ऊपर क्या लग रहा है बेटा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, स्ट्रॉ के अंदर प्रेशर है कम और एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है, ज़्यादा। सो इसी प्रेशर के साथ कोल्ड ड्रिंक चढ़ जाता है कहाँ, स्ट्रॉ के अंदर और सीधा हमारे मुंह के अंदर। उसके बाद फिलिंग अ सिरिंज विद द लिक्विड, यू माइट हैव सीन कि हम किस तरह से लिक्विड को किसी भी सिरिंज के अंदर फिल करते हैं, ठीक है। सिरिंज के दो पार्ट्स होते हैं बेटा, वन इज़ बैरल जिसमें आप लिक्विड को फिल करते हो, दूसरा है प्लंजर जिसके हम साथ हम इसको पीछे पीछे को या फिर आगे को पुश और पुल करते हैं लिक्विड को। सो व्हेन सिरिंज इज केप्ट विद ओपनिंग जस्ट इनसाइड अ लिक्विड एंड इट्स प्लंजर इज पुल्ड अप इन द बैरल, प्रेशर ऑफ एयर इनसाइड बैरल बिलो द प्लंजर बिकम्स मच लेस द एटमॉस्फेरिक प्रेशर। बस इसमें भी वही चीज़ एक्ट करती है बेटा, क्या, जैसे आपने प्लंजर को पीछे को पुल किया, जो बैरल है उसके अंदर का एयर प्रेशर रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा, और जो लिक्विड है उसके ऊपर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो बढ़ जाएगा। इसी एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण एकदम से लिक्विड जो है वो बैरल के अंदर चला जाएगा एंड द सिरिंज विल बी फिल्ड, ठीक है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर पुश करता है विद अ ग्रेट फोर्स लिक्विड को इनसाइड द बैरल एंड इट विल बी टोटली फिल्ड विद द रिक्वायर्ड लिक्विड। यही प्रिंसिपल काम आता है वाटर पंप में भी, जहां वाटर इज ड्रॉन अप फ्रॉम अ वेल ऑन पुलिंग द पिस्टन अप। वाटर पंप में पिस्टन्स लगे होते हैं बेटा, ठीक है। जैसे ही इसमें इस पे भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर काम करता है, ठीक है, तो क्या होता है, जो पानी होता है वो वेल में से होता हुआ कहाँ चला जाता है, पाइप्स में से होता हुआ कहाँ चला जाता है, वेल में से वाटर पंप के अंदर। फिलिंग ऑफ इंक इनटू अ फाउंटेन पेन, यू माइट हैव सीन कि जब हम फाउंटेन पेन को फिल करते हैं, व्हाट वी डू, सबसे पहले तो इसका पीछे वाला पोर्शन खोला जाता है, उसके बाद उसके अंदर जो रबर ट्यूब बनी होती है, वी प्रेस इट सो मेनी टाइम, वी स्क्वीज इट। और अगर आपने अपने पेन को इंक के अंदर डाला है तो आपने देखा होगा बबल्स भी बनते हैं इंक के अंदर। वो बबल्स किसके होते हैं बेटा, वो बबल्स एयर के होते हैं। मीन्स वी आर, व्हाट वी आर डूइंग, वी आर, वी मेक द दैट रबर ट्यूब एम्प्टी। सो जैसे ही आपने उसको प्रेस किया, उसके अंदर की सारी एयर निकल गई, तो जो आपका रबर ट्यूब है उसके अंदर का प्रेशर क्या हो जाता है बेटा, उसके अंदर का प्रेशर रिड्यूस हो गया, कम हो गया, और इंक के ऊपर का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो इंक को पुश करता है टू गो इनसाइड द रबर ट्यूब एंड योर पेन फिल्स विद द इंक, ठीक है। उसके बाद आ गया एक्शन ऑफ रबर सकर्स, यू माइट हैव सीन रबर सकर बेटा, वॉशरूम्स में होते हैं छोटी छोटी चीज़ों को हैंग करने के लिए, या कई बार हमने अपनी कार में भी लगाए होते हैं, या फिर आपने देखा होगा कि जो यूवी स्क्रीन्स होती हैं गाड़ी को प्रोटेक्ट करती हैं फ्रॉम द रेज कमिंग फ्रॉम आउटसाइड, उनके पीछे भी रबर सकर्स लगे होते हैं। सो एक्शन ऑफ रबर सकर्स, हाउ डू दे एक्ट, सो रबर सकर्स आर ऑफन यूज एज हुक्स इन द किचन एंड बाथरूम, फॉर दिस रबर सकर इज प्रेस्ड हार्ड विद द वॉल, हम वॉल के साथ इसको चिपकाते हैं, लुक एट इन द डायग्राम, हम वॉल के साथ इसको चिपकाते हैं, तो क्या होता है, जहाँ पर ये बीच में एक जगह बनी होती है वहाँ पर वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, जैसे आपने प्रेस किया इसको यहाँ पर वैक्यूम क्रिएट हो गया और रबर सकर के ऊपर पूरी तरह से प्रेशर डल रहा है, कौन सा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यही वो प्रेशर है बेटा जो रबर सकर को वॉल से नीचे नहीं गिरने देता, ठीक है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर इसको पूरी तरह से फोर्स करके रखता है, स्टिक करके रखता है, किसके साथ, वॉल के साथ, ठीक है। उसके बाद आ गया एक्शन ऑफ साइफन सिस्टम, यू माइट हैव सीन कि कई बार हम जो है
पेट्रोल की बाइक की पेट्रोल की टैंकी में से हम पेट्रोल बाहर निकालने के लिए और एक बॉटल में शिफ्ट करने के लिए एक पाइप का इस्तेमाल करते हैं। सो हम क्या करते हैं, वन एंड ऑफ द पाइप जो होता है वो पेट्रोल के टैंक में होता है और दूसरा पाइप का एंड कहाँ होता है, बॉटल के अंदर। उससे पहले हम सबसे पहले मुंह के साथ अंदर को एयर सक करते हैं, जैसे ही पेट्रोल बाहर को रश करता है हम फटाफट पाइप का जो दूसरा मुंह है उसको कहाँ डाल देते हैं, बॉटल के अंदर। ऐसा ही होता है बेटा साइफन सिस्टम। साइफन सिस्टम इज़ यूज टू ट्रांसफ़र अ लिक्विड एट हायर लेवल टू अ कंटेनर विद लोअर लेवल। ठीक है, अब यहाँ पर आपने किया साइफन, देखिए इस तरह से एक टेढ़ा सा आपने एक पाइप लिया है जिसका वन एंड आपने डाला है किसके अंदर, इनसाइड वन कंटेनर, और दूसरा एंड कहाँ है, एम्प्टी कंटेनर के अंदर। आप क्या करोगे, यहाँ से एयर सक करोगे, अंदर को सक करोगे, तो क्या होगा, जैसे आपने सक किया पाइप के अंदर की सारी एयर जो है वो एक्सपेल होगी और इसका सारे का सारा प्रेशर क्या हो गया, रिड्यूस हो गया। अब एटमॉस्फेयर प्रेशर अपना काम करेगा, इट विल पुश द लिक्विड इनसाइड द साइफन एंड इट विल गो एंड ट्रांसफर द लिक्विड टू द अनदर कंटेनर। सो बेटा दीज आर सम ऑफ द एप्लीकेशंस ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, सो आई होप यू गेट देम बिकॉज ये बहुत ही कॉमन कॉन्सिक्वेंसेज हैं जो हम डेली लाइफ में देखते हैं। सो इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल कम अक्रॉस विद द मेजरमेंट ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, देन वी विल डिस्कस हाउ कैन वी मेजर इट, बैरोमीटर, इट्स कंस्ट्रक्शंस एंड एडवांटेजेस ऑफ यूजिंग मर्करी एज अ बैरोमीटर लिक्विड। सो बाय द टाइम यू कीप इन माइंड ऑल दीज कंसेप्ट एंड टेक केयर, थैंक यू।